आपने देखा होगा जो स्नेक पालतू रहते हैं तो उन स्नेक की ओल्ड स्किन बोले तो कांचली उनके मालिक क्यों उतारने लग जाते हैं, जबकि स्नेक तो इस कांचली को नेचुरल तरीके से खुद भी निकाल सकता है, पर फिर भी लोग ऐसा क्यों करते हैं। तो देखो, स्नेक एक ऐसी प्रजाति है जो एक साल के अंदर 4 से 12 बार अपनी कांचली को निकाल सकता है, क्योंकि स्नेक की लेंथ हर महीने बढ़ती रहती है और जो बाहर की लेयर जो कांचली होती है वो नहीं बढ़ पाती है। इसीलिए स्नेक इस कांचली से छुटकारा पाने के लिए जंगल में पत्थरों से रगड़कर या फिर नैरो जंगे से निकलकर इस कांचली को अपने आप से अलग कर देता है। ये तरीका एकदम नेचुरल होता है, लेकिन कभी कभी कांचली टूटकर टुकड़ों में भी निकलती है जो उनकी आंखों पर भी फंस जाती है, जिससे उनको ब्लर दिखना शुरू हो जाता है। इसीलिए कुछ लोग थोड़ी सी मदद कर देते हैं।